दोस्तों इस गेम को ध्यान से देखना। इस गेम के अंदर जो भी इन लोटों को टायर की मदद से गिरा देगा उसे इनाम के तौर पर 1 करोड़ रुपए दे दिए जाएंगे, जिसके बाद गांव के सभी लोग 1 करोड़ की लालच में गेम को खेलने लगते हैं। ये गेम बहुत ही मुश्किल होने के कारण कोई भी इस गेम को जीत नहीं पाते। आखिर कौन होगा वो लकी विनर जो 1 करोड़ रुपए को जीत कर ले जाएगा? ये देखने से पहले लड़कियों के लिए तो सभी लाइक सब्सक्राइब करते हैं। आज देखते हैं सबसे ज्यादा प्यार करने वाली माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है। फाइनली यह लड़का 1 करोड़ रुपए जीत जाता है।